दोस्तों, वीडियो को बोरिंग से इंगेजिंग बनाने के लिए तो आपको साउंड इफ़ेक्ट का ज़रूरत पड़ता ही होगा। तो आप साउंड इफ़ेक्ट को नो कॉपीराइट डाउनलोड करने के लिए आप गूगल पे आते हैं, सर्च करते हैं। वहाँ पे आपको अनेकों वेबसाइट मिलेंगे जिसमें आपको पेड वाला मिलेगा या आपको कॉपीराइट वाला मिलेगा। तो आप यहाँ से कहाँ से लेंगे ये बताने वाला हूँ। पहले आपको नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट आपको सुना देते हैं। Oh, no, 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 no. दोस्तों, आपको इसी तरह का नो कॉपीराइट एंड कॉपीराइट फ्री साउंड फनी साउंड इफेक्ट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। आपको क्या करना है, मेरे डिस्क्रिप्शन या मेरे कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम का लिंक होगा, उस पर आपको ज्वाइन करके वहाँ पे आप एक लिंक देखेंगे, उस पर क्लिक करके आप वहाँ से ले सकते हैं। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको अगले वीडियो इससे अच्छा टॉपिक भी मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।